हाय फ्रेंड, कैसे हो। आज मेरे पास से जो है गाड़ी आई है Hyundai एक्सेंट 2015 मॉडल है। इस गाड़ी में मिसिंग हो रहा है और जो है मतलब ऐसा लग रहा है जैसे एक सिलेंडर कोई काम नहीं कर रहा है। पर अभी मैं इसका कोड चेक कर रहा हूँ, इसमें कोई कोड नहीं है। मैं आपको अभी आगे जो है दिखा रहा हूँ। ये Hyundai एक्सेंट है, अपना गाड़ी स्टार्ट है। अभी गाड़ी में बहुत मिसिंग कर रहा है और मैं इसको अभी चेक करूंगा। कंट्रोल यूनिट पे जा कर के इंजन में जाऊँ, इसमें कोई भी कोड नहीं बन रहा है। अब इसको हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम चल रहा है। अब मैं इसमें आपको शो कराता हूँ, इसमें कोई कोड नहीं है। तो मैं आपको अभी इसमें दिखाना चाहूँगा कि इसको अगर फाइंड आउट करना है कैसे, मतलब पता चले कि कौन से सिलेंडर मिसफायर है। तो इसमें कोड तो कोई नहीं आ रहा है। तो अब यहाँ से हम बैक जाएंगे। यहाँ से अगर हम लाइव डेटा में जाएंगे तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि मैं कैसे फाइंड आउट करूँ कि कौन से सिलेंडर में मिसफायर चल रहा है। तभी आपको मैं दिखा रहा हूँ। अभी यहाँ से मुझे पहले देख सकते हैं, इसमें मुझे जाना है सिलेंडर ऊपर। मैं इसमें आपको कुछ चीज़ जो दिखाऊंगा, जो मतलब वहाँ से हमें क्लियर पता चल जाएगा कि आखिर कौन सा सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। एक्शन टाइम इंजेक्टर 1 2 3 4, ये 4 सीरियल बाई है। आप यहाँ से देख सकते हो कि इंजेक्टर इसका जो 1 वाला है 4.92 से लेकर के 4.1 से लेकर 4.92 तक ये फ्लैक्चुएशन हो रहा है इसमें मिली सेकेंड। यानी इसका मतलब है कि इतना जो है पेट्रोल मिली सेकेंड के हिसाब से जो है 4.92 इतना फ्लैक्चुएट, यानी पेट्रोल उतना जा रहा है सिलेंडर पे। इसका मतलब हमारा इंजेक्टर काम कर रहा है। इंजेक्टर 1 2 3 4, ये चारों इंजेक्टर हमारे जो है, ये देख सकते हैं 1 2 3 4, ये चारों काम कर रहे हैं। तो इंजेक्टर का मुश्किल नहीं है। फिलहाल इंजेक्टर का क्लियर हो गया, इंजेक्टर का वहाँ से सही दिखा रहा है। और इसमें हम कोई लाइव जो है ग्राफिक्स नहीं देख सकते हैं सिलेंडर का, जैसे अमेरिकन में देख पाते हैं। इस स्कैनर में तो फिलहाल मैं नहीं देख पा रहा हूँ। और यहाँ पर देखिए मिस फायर काउंट दिया हुआ है लेकिन काम नहीं कर रहा है। सिलेंडर मेरा कोई एक काम नहीं कर रहा, लेकिन यहाँ पर 0 शो कर रहा है। जबकि अमेरिकन में क्या होता है कि अगर कोई सिलेंडर काम नहीं करो तो उसके आगे जो है रीडिंग जो है फ्लक्चुएट होता है, तो उससे क्लियर हो जाता है कि कौन सा सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर देखिए दिया हुआ मिस फायर करंट सिलेंडर 3 4 2 1, लेकिन कोई भी देखिए सब 0 शो कर रहा है। यहाँ से भी कुछ हेल्प नहीं है। और यहाँ से हमें यानी लाइव डेटा में कुछ नहीं, हमें इंजेक्टर पता चल गया, फ्यूल पंप ऑन है, ये सब तो पता चल गया बस। और इससे अलावा हमें यहाँ से मिसफायर के लिए कोई भी चीज़ देखने के लिए नहीं है। तब यहाँ से हम बैक जाएंगे। अब बैक जा कर के हमें, मैं सबसे अच्छा तरीका बताऊंगा, यहाँ एक्टिव टेस्ट में जाना है। यहाँ से हम जो है मतलब एक्टिव करके चेक करेंगे। सिलेंडर 1 इंजेक्टर डिसेबल करके देखेंगे। जैसे पहले मैन्युअली जो आदमी जो है मतलब कोई गाड़ी मिसफायर करता है तो इंजेक्टर का वायर खींच के देखता है, तो हमें इंजेक्टर का वायर नहीं खींचना है, उसका कोड बन जाएंगे। तो हमें यहाँ से चेक करना सिलेंडर वाइज इंजेक्टर का वायर को जो है। अभी यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। अभी सिलेंडर 1 में सिलेक्ट किया हूँ, देखेंगे सिलेक्ट, हाँ इस पर गाड़ी बंद हो गया। अभी देख सकते हो गाड़ी जो है बंद हो गया, तो मतलब सिलेंडर 1 हमारा काम कर रहा है। तो हम फिर वापस स्टार्ट करेंगे। अभी फिर मैं गाड़ी स्टार्ट कर दिया हूँ। अभी यहाँ से मैं बैक जाऊँगा। सिलेंडर 1 तो क्लियर हो गया, काम कर रहा है कि गाड़ी बंद हो गया है। अब सिलेंडर 2 में सिलेक्ट करूँगा इंजेक्टर का, तो इस पे से मैं स्टार्ट करूँगा अभी कि इसका क्या कंडीशन है। स्टार्ट, गाड़ी बंद हो गया, देख सकते हो गाड़ी बंद हो गया, यानी ये भी सिलेंडर हमारा काम कर रहा है। तो अभी जो है फिर से हम गाड़ी स्टार्ट करेंगे। अभी फिर हम गाड़ी स्टार्ट कर दिए। अभी फिर हम सिलेंडर 3 सिलेक्ट करेंगे, इसको सिलेक्ट करें और अभी ये सिलेक्ट कर लिया। अब इसको स्टार्ट करेंगे, ये भी बंद हो गया, इस पर भी गाड़ी बंद हो गया, यानी कि ये भी सिलेंडर हमारा काम सही कर रहा है। तो बैक करेंगे, फिर गाड़ी स्टार्ट करेंगे। अभी गाड़ी देखो बंद हो गया। अभी गाड़ी हम फिर से स्टार्ट कर दी है। अब सिलेंडर 4 पर हम चेक करेंगे। सिलेंडर 4 पर सेलेक्ट करेंगे। अभी यहाँ से हम चेक करेंगे इसका क्या कंडीशन बन रहा है। इसको भी स्टार्ट करें, स्टार्ट, और देख सकते हो इस पर गाड़ी बंद नहीं हुआ, गाड़ी स्टार्ट भी है, यानी कि सिलेंडर 4 हमारा जो है काम नहीं कर रहा है। अब क्यों नहीं काम कर रहा है, अब ये समझने वाली बात है। अब हम क्या करें इसमें, सबसे पहले बात तो ये है कि इंजेक्टर का जो है मतलब मैं देखा था मिली सेकंड के हिसाब से पेट्रोल जो दिखाना चाहिए, जितना फ्लैक्चुएट होना चाहिए उतना हो रहा था। तो इंजेक्टर से रिलेटेड ज़्यादा हम कंप्लेंट नहीं दिख रहा है। तो बच्चा क्या, स्पार्क प्लग और कॉयल या तो इंटरनल फॉल्ट भी हो सके तो हो। तो हमें अभी इन चीज़ों पे ध्यान देना है। तो अब मैं आगे आपको जो है चेक करके दिखाऊंगा आगे से
कि आखिर प्रॉब्लम जो है क्या चल रहा है आगे। फिलहाल सिलेंडर 4 जो क्लियर हो गया। क्या आपके पास कभी कोई गाड़ी है इस तरह से आप चेक करके देख सकते हैं कि आपका कौन सा सिलेंडर मिसफायर हो रहा है। तो यहाँ से क्लियर है, सिलेंडर 4 हमारा काम नहीं कर रहा है। तब मैं आप आगे अब चेक करके फिर आपको दिखाऊंगा। देख सकते हो कितना मिसिंग कर रहा है इंजन, आपको शायद दिख रहा होगा। तो इंजन कितना मिसिंग कर रहा है। अब हम इसका ये 2 बोल्ट खोलेंगे। इसके अंदर जो 4 सिलेंडर के 4 कॉयल हैं। इसका पीछे वाला कॉयल जो नंबर 4 का, ये खोल के देखते हैं इसमें क्या कंडीशन चल रहा है। तो दोस्तों इसमें अभी देख सकते हो इसमें कोई भी करंट जो है नहीं निकाल रहा है। मैं अभी टेस्टर ये लिया हूँ और अगर मैं इसको यहाँ आगे लगाता हूँ तो यहाँ पर कोई भी स्पार्क नहीं दिख रहा है, जबकि यहाँ स्पार्क आना चाहिए। तो इसका मतलब या तो एक कॉयल ख़राब है या तो इस जो है इस वायर में कोई फॉल्ट है, इसका वायरिंग में कोई फॉल्ट है, या पीसीएम भी हो सकता है इसका। अब मैं इसको चेक करूँगा कि आखिर मुश्किल क्या है। तो मैं पहले क्या करूँगा, 3 नंबर का कॉयल जो है खोल के यहाँ लगा के देख लो इसमें मतलब करंट निकाल रहा है कि नहीं। अगर करंट निकाल रहा होगा वो तो कॉयल ख़राब है, करंट नहीं निकाल रहा है तो वायरिंग या पीसीएम हो सकता है। तो हम आगे 3 नंबर कॉयल पहले इसमें लगा कर फिर चेक करते हैं। तो अभी मैं 3 नंबर का कॉयल जो है इस 4 नंबर के सर्किट पे 3 नंबर का कॉयल लगा के देख रहा हूँ, फिर भी वोल्टेज इसमें कोई भी स्पार्क नहीं आ रहा है, यानी स्पार्क नहीं, यानी कि कॉयल हमारा जो पहले सही था वो 4 नंबर वाला है। अभी मैं देखो 4 नंबर वाला कॉयल मैं 3 पे लगाया हूँ, 4 वाला कॉयल मैं 3 पे लगाया हूँ। अभी ये देखते हैं काम कर रहा है, देख रहे साउंड आ रहा होगा, ये काम कर रहा है। इसका मतलब हो गया कि कॉयल भी सही है और फिलहाल 4 नंबर का जो कॉयल 3 पे लगाया वो काम कर रहा है, कॉयल सही है। तो 3 नंबर का कॉयल जो है मैं 4 पे भी लगाया हूँ तो ये भी नहीं काम कर रहा है, इसमें मतलब कॉयल हमारा सही है। तब बचा वायरिंग और पीसीएम। तो हम वायरिंग को डायग्नोस कर लेते हैं, फिर आपको जो है शो कराएं। पहले मुश्किल को पहले ट्रेस कर लें, उसके बाद में हम दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों अभी देख सकते हो मैंने 4 नंबर पे वोल्टेज चेक कर रहा हूँ, वोल्टेज इसमें आ रहा है। 1 मिनट आपको वोल्टेज चेक करा दूँ। ये देख सकते हो 4 नंबर वोल्टेज 13.8 यानी ये आ रहा है। वोल्टेज 4 नंबर में आ रहा है, जैसे 3 नंबर में आ रहा है वैसे 4 नंबर में भी आ रहा है। आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हो आ रहा है। अब मैं पल्सेस चेक करता हूँ जो पीसीएम से आते हैं। तो हम इसको पहले जो है इस जो है टेस्ट लैंप को पहले हम वोल्टेज पे लगाएंगे यहाँ पर, और जो है अब हम पल्स चेक करेंगे जो ग्राउंड में आते हैं। तो हम 4 नंबर पहले चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो 4 नंबर पे जो है ग्रीन लाइट तो शो कर रहा है एलईडी का, लेकिन नंबर में कुछ भी फ्लैक्चुएट नहीं हो रहा है, बिल्कुल नहीं हो रहा है। ये 4 नंबर का है और ये भी क्लियर हो रहा है कि पीसीएम से इसका वायर कहीं कट भी नहीं है, क्योंकि अगर कट होता वायर तो इसमें कुछ भी नहीं आना चाहिए। लेकिन इसमें पीसीएम से पल्स तो नहीं आ रहा है ठीक से, लेकिन कुछ न कुछ वोल्टेज शो हो रहा है। अब मैं यहाँ दिखाता हूँ, ये 3 नंबर वाला है, 3 नंबर में पल्स चेक कराता हूँ। अब देख सकते 3 नंबर पे देख सकते पल्स आ रहा है, देख सकते हो टेस्ट लैंप पे, और ग्रीन लाइट जो फ्लैक्चुएट नहीं हो रहा है लेकिन पल्स आ रहा है नंबर पे। इसका मतलब हुआ कि हमारा जो है 4 नंबर पे पल्स नहीं आ रहा है, यानी पीसीएम से रिलेटेड मुश्किल हो सकता है। अब हम क्या करेंगे, कंटिन्यूटी चेक करेंगे। ये 4 नंबर से पल्स का वायर जो आता है पीसीएम से, इस पर जो है कंटिन्यूटी जो है यहाँ ईसीएम से चेक करेंगे, पीसीएम से या कॉइल पर, देखते हैं कहीं वायर तो नहीं कट है। दोस्तों मैंने अभी जो है इसका कंटिन्यूटी चेक किया हूँ, एक वायर यहाँ पर लगाया हूँ, इसको मल्टीमीटर कंटिन्यूटी की सेट किया हूँ। अभी आपको दिखा सकता हूँ कि यहाँ पर जो है कंटिन्यूटी मिल गया मुझे, देखा बीप का साउंड आ रहा है मल्टीमीटर से, यानी कंटिन्यूटी सही है। तो इसका मतलब वायरिंग हमारा सही है और वायरिंग में कोई फॉल्ट नहीं है, यानी इसका पीसीएम ख़राब है। तब इसका पीसीएम कस्टमर से बात करेंगे, अगर इसको रिपेयरिंग हो सकेगा तो रिपेयरिंग करेंगे, नहीं तो इसको चेंज करेंगे। दोस्तों अभी मैं एक कंप्यूटर जो है रिपेयरिंग करके लाया हूँ और देख सकते हैं कंप्यूटर अभी लगाया हूँ, लगाकर गाड़ी स्टार्ट किया, देख सकते हैं कि गाड़ी स्टार्ट है, बिल्कुल सही है, इसका इंजन स्मूथ हो गया, बिल्कुल भी इसमें अभी मिसफायर नहीं है। और अभी देख सकते हैं इसमें करंट भी आ रहा है, देख सकते हैं या साउंड सुन सकते हैं, इसमें करंट आ रहा है। आप इसको इस पर निकाल के भी देख सकते हैं, टेस्ट लैंप है। देख सकते हैं अभी काम कर रहा है प्रॉपर। और अभी ये गाड़ी मेरा जो है डन हो गया है, अभी देख सकते हैं पूरा इंजन एकदम स्मूथ है, लेकिन कोई भी मिसफायर इसमें नहीं है।
तो दोस्तों मैं वीडियो यहीं पर एंड कर रहा हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि मेरा आने वाला जो है वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और फिर मिलेंगे अगले वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।